इस तरह का आवाज आपने सुना होगा। ये कहा गया, चलो देखते हैं। आज हम भी डांस करेंगे। और इस लड़के को भी जानते होंगे। इस आवाज का यूज करता है ये लड़का। और कहाँ से करता है, कैसे करता है, इनका एक कॉमेडी चैनल है। ये इस आवाज को कहाँ से लाता है, कहाँ से डाउनलोड करता है, कैसे अपनी इच्छा अनुसार इस आवाज को चेंज कर सकता है। जो भी वॉइस, जो भी बोले इसी के वॉइस में निकलेगा। कैसे करता होगा, कहाँ से करता होगा। दोस्तों आज इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि ये अपना साउंड कहाँ से चेंज करते हैं, कहाँ से अपना आवाज डालते हैं। तो चलिए दोस्तों आज बात करेंगे कि ARK अपना साउंड कहाँ से, ये साउंड इफेक्ट लगाते हैं, कैसे अपना साउंड इफेक्ट लगाते हैं, जिनसे इनका वीडियो और अट्रैक्टिव और अच्छा बन जाता है और देखने वाले विजिटर को बहुत ही अच्छा लगता है। और इनके वीडियो में बहुत सारे व्यू भी आते हैं, आपने देखा ही होगा। और इनका ये वॉइस बहुत फेमस है, ये आवाज, ये साउंड इनका बहुत फेमस है। तो चलिए आज इन्हीं की तरह हम भी साउंड चेंज करते हैं कि आप अपने इच्छा अनुसार जो वर्ड बोलोगे वही वर्ड को साउंड में, इसी साउंड में चेंज करेंगे। तो चलिए मैं बिना कोई देरी के अपने मोबाइल फोन पर आपको ले चलता हूं और बताता हूं कि आप अपना साउंड कैसे चेंज करेंगे। चलिए मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ गया हूँ। यहाँ से मैं सीधे जाऊँगा गूगल में सर्च करूँगा साउंड ऑफ टेस्ट, साउंड ऑफ टेस्ट। अब इसमें जैसे ही सर्च करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब सबसे ऊपर वाले ऑप्शन में क्लिक कर देंगे। अब यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ टेस्ट लिखा है और यहाँ वॉइस। अब यहाँ आप अपना वॉइस सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं हिंदी में ट्रांसलेट करना चाहूँगा तो यहाँ क्लिक करूँगा और हिंदी वाले ऑप्शन में क्लिक कर दूँगा। अब यहाँ जो मैं लिखना हूँ, यहाँ मैं जो लिखूँगा वही साउंड निकलेगा। जैसे क्या हुआ है। अब यहाँ जैसे मैं इसमें सबमिट करूँगा, फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ ये प्ले करके देखते हैं क्या हुआ है। देखिए इस प्रकार से आप भी अपने वॉइस को साउंड में इजी चेंज कर सकते हैं और यहाँ से इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे मैं और कुछ लिख कर दिखाता हूँ, क्या कर रहे हो। सबमिट करूँगा, फिर नीचे जाऊँगा, प्ले करके देखते हैं। क्या कर रहे हो। ये देख सकते हैं। क्या कर रहे हो। इस प्रकार से आप भी अपना साउंड चेंज कर सकते हो। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।